मराठी विरुद्ध हिंदीचा वाद सध्या राज्यात गाजतोय पण शहरापर्यंतच नाही ते ग्रामीण भागातही आता असे वाद दिसत आहेत नांदेड मधल्या एका घटनेनं असाच प्रकार समोर आला पण त्यानंतर उत्तर भारतीयही पेटून उठली आहेत झालं काय तर नांदेड बस स्टँड फक्त लघुशंकेसाठी शंकेसाठी पाच रुपये घेतले जात होते या ठिकाणी एका व्यक्तीनं कर्मचाऱ्याला याबाबत जाब विचारला तेव्हा त्यानं उडवा उडवीची उत्तरं दिली आणि मराठीत बोलण्यासही नकार दिला त्यानंतर मनसे कार्यकर्त्यांनी एंट्री केली पुढे काय झालं पहा मी तर नांदेड स्थानकला आहे आणि हे जे इसम आहेत ते लघवीसाठी पाच रुपये मागत आहेत आता यांची कंप्लेंट करणारच आहे मी तुमचं नाव काय सांगत नाम बदल होत नाही ना तुम्हाला कंप्लेंट हो ना, ना तुम पैसे एक नंबर का ना एक नंबर के लिए पैसा तो तो ले देवोगे। तो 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 हाँ तो रहे तू तो क्या करता मैं क्या करता करता तुम तू पहले मराठी बोल तू पहले मराठी बोल तू पहले हाँ ठीक है ना क्या कर बताएंगा ना बताएंगा क्या करता ठीक है कोई बात नहीं तू मराठी बोलता नहीं ना ठीक है तू मराठी बोलता नहीं ना कर तू पांच रुपये घ

प्रेमा प्यार से अगर बोलते हैं तो छोड़ देते ना हम पहला सागर मल्ला था मेरे को मराठी नहीं आती हाँ। सीख रहा तो देखो आती थी क्या हम हां इतनी दादा की वीडियो में बहुत इतनी मस्ती आ ली कर दो बाय मारा मारा हा, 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 आता दे मी माणसाची माफी मागतो मी आदरणीय राजसाहेब ठाकरे यांची माफी मागतो मी राजसाहेबांची माफी मागतो याच्यानंतर चूक होणार नाही पण याच्यानंतर माझ्याकडून अशी चूक होणार नाही मराठी शिकशील ना शिकतो की नाही जमा आता नंतर जर तर काल नांदेड ते बस स्थानकात सुलभ शौचालयामध्ये एक महिला आणि एक मराठी माणूस गेले असतात तिथे जो कामाला परप्रांतीय व्यक्ती होता त्याने त्यांच्याशी तैन आरेरावेची भाषा केली आणि जेव्हा मराठी माणूस त्यांच्याशी म्हणला की मरा मला मराठीत बोला तो त्याची भाषा अशी होती की ज्या नाही बात करता मराठी मी तेरसे जो होता हो करले त्याच देच, त्याच्या संदर्भात आम्ही आज त्याला भेटण्यासाठी गेलो होतो की तुला एवढी मस्ती कसं काय आली त्यावरून तो आम्हाला पण उद्धट बोलत होता म्हणून आम्ही मनसे साईने जो सोप द्यायचा होता तो त्याला दिला मनसे कार्यकर्त्यांनी मराठीचा मुद्दा काढून संबंधित कर्मचाऱ्याला धडा शिकवला पण दुसऱ्याच दिवशी उत्तर भारतीय व्यापाऱ्यांनी थेट वजीराबाद पोलीस ठाणे गाठलं मारहाण करणाऱ्यांवर कठोर कारवाई करावी तसंच शहरातील हिंदी भाषिक आणि उत्तर भारतीय व्यापाऱ्यांना सुरक्षा देण्याची मागणी करण्यात आली ला मारहान कर तो दस बारह आदमी आए थे लेकिन पहले दो लेडीज तरफ और दो जेंट्स तरफ आए और दोनों बाथरूम जाने लगे दोनों तरफ से तो हम जेंट्स को बोले कि नहीं इधर नहीं है बाजू में है बगल में है तो कहते हैं नहीं इधर जाऊंगा और उसके बाद नहीं जाने दिए तो क्या कहता है जो हम बोले जे पाँच रुपये लगते हैं इधर जाने का और उधर फोकट है तो बोला नहीं मैं इधर ही जाऊँगा और गाली देने लगे माँ बहन सबको हिंदी और मराठी दोनों में गाली देने लगे और उसके बाद जो है सो जब गाली उली दे दिए तो कोई भी आदमी जो है सो अपना अथी होगा जो हाँ गाली दिया है हमको मूड गर्म हो गया उसके बाद जो है सो वो हमारा वीडियो बनाने लगा अपना जो बोला वो नहीं बने और मेरा वीडियो बनाने लगा जो मैं बोला जो क्या करता जाओ हाँ यही मैं बोला था लेकिन आप कह के ले पाँच रुपये पेशाब के लिए तो पेशाब के लिए नहीं ले रहे संडास संडास के लिए, के, लिए, के लिए पांच रुपये लेते हैं तो को मराठी जबरदस्ती बोलने के हाँ जबरदस्ती बोलता है जो मराठी बोलो यह बात खत्म हो गया उससे कोई पता है जो यहाँ मराठी बोलना है रहना है तो मराठी बोलना है मराठी बोलो जबरदस्ती फिर कल होके फिर कल होके आया और वही तीन और चार बजे के करीब में और बारह चौदह आदमी से पहले दो आया उसके बाद धीरे धीरे दस बारह चौदह गए लेडीज भी थे और कहते हैं कि मराठी नहीं बोलेगा मराठी नहीं बोलेगा अब मारने लगा मराठी ची बबरी करता नहीं भाषे का मुद्दा उपस्थित राज्यात राजन के उत्तर भारतीय जर दर रोज होत मारहाण हो तो ही हाथ उगारावा लगे इशारा देखी दिला कल हमारे उत्तर भारतीय के साथ मारपीट किया ठीक है अगर वो नाजायज पैसे ले रहे हैं आप कार्रवाई करो लेकिन मारने का हक किसी ने नहीं दिया कानून को आप हाथ में नहीं ले सकते ठीक है ना अच्छा अगर वो नायज पैसे ले रहे वो करो कार्रवाई और आपके मराठी बोलने के लिए प्रेशर नहीं डाल सकते हमारे सी साहब ने भी बोला है कि अभी तुम ये बोल सकते कि अभी मराठी सीखो ठीक है अब मैं पच्चीस साल से महाराष्ट्र में रह रहा हूँ मेरे को मराठी नहीं आई मेरे बच्चों को आती है थोड़ी बहुत, बहुत मराठी लेकिन मेरे को मैं समझता बोलना नहीं आता तो क्या मैं महाराष्ट्र में नहीं रह सकता क्या देखिए देश संविधान से चलेगा भारत का हिस्सा है एक महाराष्ट्र संविधान में कहाँ लिखा हुआ है कि अगर तुम्हें जिस प्रांत की भाषा नहीं आती आप उस प्रांत में नहीं रह सकते ऐसा कहीं लिखा हुआ है क्या इसका मतलब सीधा सीधा ये षड्यंत्र चालू है कि महाराष्ट्र में हिंदी और मराठी के नाम पर दंगे कराना महाराष्ट्र की शांतता को भंग करने की साजिश चालू है ये लेकिन ये राजनीति सफल नहीं होगी राज ठाकरे जी उत्तरवासी भी चालीस हजार के लगभग चालीस हजार के ऊपर ही बैठेंगे और हिंदी भाषी में गिनो तो देखो मुस्लिम लगभग नाइनटी परसेंट हिंदी भाषी है आप उनको जाके बोलो ना हिंदी में बात क्यों करते मराठी में बात करो फिर देखें तुम्हारे में कितना बूटा तुमको तुम्हारी औकात जब भी पता चल जाएगी अच्छा सिख समाज नहीं देखिए आप एक बात आइए आप घोर गरीब को सता रहे खेड़ किसको सता रहे गाड़े वाले को सता रहे साइकिल रिक्शा वाले को सता रहे अरे तुम सिख समाज देखो साढ़े चार लाख सिख समाज की आबादी है, है ना सब 90 परसेंट हिंदी बोलते हैं मतलब तुमको ये गरीबी मिले गलत है ना, लेकिन उनका एक चाहिए लगाया मराठी सीखने के लिए स्पेशल घर पर बुला करके नहीं सीख पाया पूरी मराठी कोशिश करते भाई हमको भी हमारा व्यवहार कर रहे हैं हमको भी अच्छा है कि हम व्यवहार करें तो थोड़ा कंफर्टेबल रहे लेकिन आते आते आती है चीज़ पच्चीस साल हो गए समझते हैं थोड़ी थोड़ी बोलते हैं आप एक बार बताइए उत्तर भारतीय एक बार पिटलेगा दो बार पिटलेगा तीन बार पिटलेगा फिर कल को अगर उसने अपना हाथ खोला फिर वो लोगों उत्तर भारतीय उपद्रव ही होते हैं उपद्रव है। कर रहे मतलब पहले तो तुम कर रहे हैं ना उपद्रव अपनी तो आत्मरक्षा का अधिकार फिर सबको ही है ना ये गलत है ये गलत हो रहा है ये राजनीति गलत है ये राजनीति खत्म हो जाएगी और हम बहुत जल्दी पूरे हिंदी भाषी समाज का आह्वान करेंगे बहुत जल्दी त्यामुळं वाद मराठी हिंदीवर गेला असला तरी बस स्टँडवर लघवीसाठी पाच रुपये द्यावे लागत असल्याचा प्रश्न कोण लावून धरणार आणि सर्वसामान्य प्रवाशांसाठी कोण लढणार हा प्रश्नही तितकाच महत्वाचा आहे नांदेडहून नागोराव भांगे पाटलांसह ब्युरो रिपोर्ट लोकमत डॉट कॉम